लाठरदेवा शेख में हुआ है एक धमाकेदार ओपनिंग। वेलकम टू लॉयल गैलरी, आपका नया इलेक्ट्रॉनिक डेस्टिनेशन। यहाँ मिलते हैं लेटेस्ट मोबाइल, आईफोन चार्जर, फास्ट डाटा केबल्स, ईयरबड्स और पावर बैंक। और सिर्फ इतना ही नहीं, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, एसी, इन्वर्टर जैसे बड़े इलेक्ट्रॉनिक्स भी अवेलेबल है। क्वालिटी प्रोडक्ट्स, जेन्युइन रेट्स और ट्रस्टेड सर्विस, सब कुछ एक ही जगह पर। और सबसे बड़ी बात, अब शॉपिंग और भी इजी। यहाँ मिल रहा है 0% ब्याज पर फाइनेंस, मतलब टेंशन फ्री शॉपिंग, इजी पेमेंट्स। तो दोस्तों, देर किस बात की, आज ही विजिट करो और बेस्ट डील्स का फायदा उठाओ।